खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और एबीपी न्यूज को सब्सक्राइब कीजिए। कफ बहुत बनता है इस वक्त में, इसलिए छोटे या बड़े बच्चे को थोड़ा तुलसी काढ़ा जरूर दे दीजिए। और यदि कफ बढ़ जाए तो इंतजार मत कीजिएगा, चिकित्सा सलाह जरूर दिलवा दीजिएगा। कफ से काफी नुकसान होता है बच्चों को, इसलिए बच्चों के कफ नहीं बनना चाहिए। यदि बन रहा है तो तुलसी काढ़ा दे दें और उसमें थोड़ा सा गिलोय भी डाल दें। अगर बच्चा बड़ा है या आप बड़े हैं तो उसमें गिलोय भी डाल दें, तो उससे न फीवर आएगा न इन्फेक्शन पकड़ेगा।